हेलो गाइस, वेलकम टू आवर चैनल। मैं अभिषेक और आप देख रहे हैं नमस्ते यूट्यूबर्स यूट्यूब चैनल। सो गाइस, आज हमारे साथ है रॉयल एनफील्ड 350 और इसके साइलेंसर का फुल व्यू करेंगे आपको। और आइए, ये है केंदुरी का साइलेंसर। इसका फुल साउंड चेक वीडियो दिखाएंगे आपको और प्योर साउंड सुनाएंगे और साथ ही फ्लाई बाय भी देंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप साइलेंसर के साथ रॉयल एनफील्ड का लुक देख लो। लुक काफ़ी ज़्यादा बेहतर है, शानदार लग रहा है। मैं आपको पीछे से भी दिखा देता हूँ। अब बात करते हैं इसके प्राइस की। तो ये हमको 2600 का मिला। हमने इसे ऑनलाइन परचेज़ नहीं किया क्योंकि हमारे एरिया के कोड पे डिलीवरी अवेलेबल नहीं था। इस वजह से हमने लोकल शॉप से ये लगवाया। इसके साथ हमको ये रबड़ मिला एंड ये साइलेंसर एंड कीचड़ पैड का मुझे अलग से पे करना पड़ा। 500 का कीचड़ पैड आया। टोटल साइलेंसर का खर्चा आ गया 3000 में, पूरा साइलेंसर और कीचड़ पैड के साथ। सो गाइस, कीचड़ पैड ज़रूरी है इस साइलेंसर के लिए, तभी इससे एक बेहतरीन साउंड निकलेगा। और अगर आप इसे लेना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन परचेज़ कर सकते हैं। ऑनलाइन आपको ये 1600 का आएगा। एंड चलिए अब आपको सुनाते हैं इसका प्योर साउंड। सो गाइज़, ये था बाइक का स्टॉक साउंड। और अब आपको सुनाते हैं जब आपके सामने से बुलेट गुजरेगी तो इसका साउंड कैसा आपको लगेगा। चलो तो मिनो। सो गाइस, साइलेंसर का जो साउंड है काफ़ी प्यारा है। मतलब साइलेंसर का साउंड बहुत ही ज़्यादा तेज़ है। और मतलब जब बुलेट लिया है तो भाई साइलेंसर तो लगवाना बनता है। सो गाइस, साइलेंसर हो तो ऐसा कि मतलब लगे कि हाँ कोई बुलेट आ रही है या फिर जा रही है। सो गाइस, ये साइलेंसर अपने 1 किलोमीटर आगे तक और 1 किलोमीटर पीछे तक इसका साउंड सुनाई देता है। अगर पीछे रहती है तो पीछे तक, और आगे चली जाती है तो 1 किलोमीटर पीछे तक सुनाई देता है साउंड इसका। सो गाइस, बहुत लोग कमेंट करेंगे और इसमें सवाल उठाएंगे कि ये इलीगल साइलेंसर है। सो गाइस, मैं आपको बता दूं कि ये जो के इंदौरी का साइलेंसर है बिल्कुल लीगल साइलेंसर है। इसे इलीगल बनाने वाला ये कीचड़ पैड और रबड़ है। और कीचड़ पैड अगर रबड़ हटा देते हैं तो इसका साउंड बिल्कुल ही नहीं है। ये बिल्कुल लीगल साइलेंसर है। गाइस, आप अपने एरिया के हिसाब से इसे लगवा सकते हो। अगर आप ये लगा कर अगर आप सिटी में जाते हैं तो वहाँ पे आपका चालान पक्का पुलिस काटेगी। पुलिस के सामने से आप गुजरेंगे तो वो पक्का आपका चालान काट देगा। सो गाइस, ये हम विलेज से बिलोंग करते हैं तो विलेज में इसका परमिशन है। कोई इधर कोई पुलिस वुलिस का कुछ नहीं है, पुलिस ज़्यादा रोकती नहीं है, इधर चल जाता है। सो गाइस, आप अपने एरिया के हिसाब से साइलेंसर लगवा सकते हैं। के इंदौरी का साइलेंसर है। गाइस, ये था के इंदौरी साइलेंसर का फुल साउंड चेक वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। और जिन भाइयों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें ताकि रॉयल एनफील्ड से जुड़ी और सारी वीडियोस आती रहती हैं। हमारे पास और साइलेंसर आ चुका है, उसका भी जल्द साउंड चेक वीडियो चैनल पे अपलोड होगा। सो गाइस, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा।